शुभ प्रभात बच्चों। आज मैं आपको प्रकृति के बारे में कुछ बताने वाली हूँ। प्रकृति मनुष्य को परिश्रम की प्रेरणा देती है। सारे जीव जंतु, छोटे छोटे कीट पतंगे आदि परिश्रम का महत्व जानते हैं, इसलिए वे जीवन भर परिश्रम में लगे रहते हैं। पेड़ पौधे भी परिश्रम करते हैं। हमें जो स्वादिष्ट फल और सुंदर फूल प्राप्त होते हैं, वह पेड़ पौधों के परिश्रम का ही परिणाम है। पेड़ पौधे क्रियाशील रहते हैं तभी फलते हैं। यदि पेड़ पौधे क्रियाशील ना रहें तो वह सूख जाएंगे। इसीलिए बच्चों, हमें हमारे प्रकृति की देखभाल करनी चाहिए और उसकी रक्षा करनी चाहिए। धन्यवाद।